हेलो दोस्तों, जय श्री राम, जय गुजरात। दोस्तों, इस समय हम उमरी बस स्टैंड पर मौजूद है, जहाँ इंडियन बैंक है उसी के पास जो कि एक कैफ़े खुला है, नया कैफ़े, मिनी कैफ़े कह सकते हैं। रामपुरा में एक कैफ़े खुला है भाई। हम और जो यहाँ के ओनर हैं वहाँ से मतलब उनसे हम बात भी करवाएंगे। आपको नहीं जानकारी है तो आप चैनल बटो केडी चैनल के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं। जय श्री राम, जय गुजरात। हम आपको आगे का व्यू दिखाएंगे। ये देखिए, हम इस समय कैफ़े पे ही हैं और आप देख सकते हैं यहाँ भाई। और यहाँ उद्घाटन का कार्यक्रम चल रहा, पूजन हो चुका है। और भाई सभी लोग सपोर्ट करें, जितने भी वीडियो देखें यहाँ आप आ सकते हैं। इंडियन बैंक के पास ही मतलब हेयर सैलून की दुकान है बगल में। और ये नरेंद्र भाई जो हैं पाल निनावली के, तो उन्हीं की दुकान में इनकी भाई की दुकान है। अभी हम मिलवाएंगे। जय श्री राम, जय गुजरात। तो दोस्तों, इंडियन बैंक के पास ये कैफ़े ग्रो कोड कैफ़े के नाम से ये है, गुरु खराला भाई। और ये भाई हैं और सपोर्ट करें सभी लोग भाई। मिनी कैफ़े भाई, नगर रामपुरा, जालौन जिला, यूपी। तो दोस्तों, इस समय मौजूद हैं जो कि यहाँ के ओनर है, उन भाई का नाम है गोलू खराला और ये कैफ़े है ब्रो कोड कैफ़े के नाम से। तो दोस्तों, आप आ सकते हैं और भाई की जितना भी सपोर्ट हो सके भाई, हमारे चैनल के माध्यम से, हमारी चैनल इसी वजह से मतलब प्रचलित है भाई कि सभी की भाई हेल्प हो और सपोर्ट करें भाई। अपना ही है और कोई दिक्कत नहीं भाई। और अभी उद्घाटन कुछ ही देर में होने वाला है और हमारे साथ ऐसे में जय श्री राम, जय गुजरात भाई। सपोर्ट करें और ये देखिए भाई, हम अभी लोकेशन भी बता देंगे आपको वीडियो के जरिए से। गोलू भाई के कैफ़े का उद्घाटन होने वाला है भाई। तिलक कर दी बाबू।